भाई 3 जनवरी 2026 की वीडियो है ये। सुबह का टाइम हो रहा है, लगभग 11 साढ़े 11 बजे है। ये बजरंगा पट्टा 16 साइज़ में है भाई, ये सेल के लिए है। कोई भाई भी अगर इंटरेस्टेड हो, किसी भाई को अगर ये पट्टा पसंद आ रहा हो तो कॉल करे। फुल पर बाजू में बिल्कुल कंप्लीट है, अच्छे हड्डी जोड़ का पट्टा है। पैर तल्ली आप देख लीजिए, मजबूत पैर का, और तल्ली से बिल्कुल फ्रेश जानवर है भाई। आप इसकी तख्ती देखिए, पीछे से इसकी तख्ती देखिए, तख्ती बढ़िया लंबी तख्ती का महीन पत्तियों का जानवर है भाई। किसी भाई को अगर पसंद आता है तो ज़रूर कॉल करें। चलती फिरती सारी वीडियो आपको मिल जाएंगी। देखिए, चला फिला कर भी दिखा रहा हूँ, देख लीजिए आप लोग। फुल एकदम गर्म पट्टा है, चुटकी पे लगा हुआ है। फुल एग्रेसिव गर्म पट्टा है भाई।